आप देख रहे हैं आवाज जनता की। नमस्कार, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं ग्लोबल इंडिया टीवी। आइए आपको ले चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। रायसेन, बारिश और बदलते मौसम का असर लोगों की सेहत पर पड़ने लगा। खासतौर से मासूम बच्चों पर वायरल बुखार और डायरिया का अटैक पड़ रहा है। शहर सहित जिले भर में इन दिनों वायरल फीवर, उल्टी, दस्त, तेज बुखार, सर्दी, खांसी के साथ पेट में संक्रमण से पीड़ित मरीजों की संख्या पिछले एक सप्ताह से बढ़ी हुई है। जिला अस्पताल की ओपीडी से मिली जानकारी के मुताबिक बड़े बुजुर्गों के अलावा बच्चों के स्वास्थ्य पर ज्यादा असर पड़ रहा है। जिला अस्पताल की एसएनसीयू प्रभारी शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर आलोक राय ने बताया कि जिला अस्पताल की ओपीडी में इन दिनों औसतन 50% मरीज वायरल फीवर, डायरिया का इलाज कराने पहुंच रहे हैं। इस मौसम में वायरल फीवर और खानपान में लापरवाही, पानी साफ नहीं पीने की लापरवाही, उल्टी, दस्त के रूप में सामने आ रहा है। एक सप्ताह में 358 मरीज जिला अस्पताल में इलाज कराने पहुंचे। तेज बुखार बने रहने पर कराएं जांच। मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर यशपाल सिंह बाल्यान, डॉक्टर एमएल अहिरवार सहित अन्य चिकित्सकों के मुताबिक मरीजों को लगातार 2 या 3 दिनों तक बुखार बना रहने पर ब्लड जांच कराने के साथ डॉक्टर्स की सलाह लेने के साथ दवाई लें। बारिश में मच्छरों का प्रकोप होता है। बुखार बने रहने पर मरीज को मलेरिया और डेंगू की जांच करवा लेनी चाहिए। ग्लोबल इंडिया टीवी के लिए रायसेन से संवाददाता शिवलाल यादव की रिपोर्ट।